Hello everyone, welcome to Chat Masala Entertainment. I'm your host Harun. Today we'll be talking about the song Black Car from the movie Drive. Drive is an upcoming Bollywood movie जो कि Netflix पे रिलीज होगी November 1st को. इसकी मेन लीड में हैं सुशांत सिंह राजपूत और जैकलीन फर्नांडिस. So let's watch the song Black Car and then I'll give my quick reaction to it. उसकी अगली चोरी राष्ट्रपति भवन. ये चोर है कौन? ब्लैक कार मेरी शीशे भी है काले. ब्लैक कार मेरी शीशे भी है काले. Sweetheart, eyes up and down, sweetheart, दुर्घटना घटनी है sweetheart. ओ बेबी गर्ल सुन मेरी गर्ल, लफड़ा करा देगी तू. इन हाथों से कोई फेस पर लकीरें खिंचवा देगी तू. ओ बेबी गर्ल सुन मेरी गर्ल, लफड़ा करा देगी तू. इन हाथों से कोई फेस पर लकीरें खिंचवा देगी तू. तेरे जैसे मुंबईयों की लाइन है लगती, पर मैं तो तेरी आंखें नाल नहीं चलती. कुड़ियों को लाज़िम परवाह नहीं करती. No, no, जानू तेरा लाई सिंडरेला बन जाऊंगी. तारा बजते ही हाथ न आऊंगी. हिल दे के तेनू गली गली घुमवाऊंगी. ब्लैक कार मेरी शीशे भी है काले. चल बेबी मूड अपना बना ले तू. ब्लैक कार मेरी शीशे भी है काले. So here's my quick reaction to the song. For me the song was okay. मुझे तो इतना खास नहीं लगा. म्यूजिक भी कोई extraordinary नहीं था. But let me know in the comment section if you agree or disagree with me. Also second thing जो मैंने नोट की है कि the song is about a black car, but जो वीडियो में उन्होंने गाड़ियाँ दिखाई हैं वो 90% रेड हैं. Thirdly, Jacqueline Fernandez is looking awesome, but then again I'm a huge Jacqueline Fernandez fan, so please take that comment with a grain of salt. और lastly इस मूवी के VFX मुझे कितने अच्छे नहीं लग रहे. लगता है उसका बजट कुछ कम था. So these are my quick thoughts on the song. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेक श्योर आप हमें thumbs up दें, और अगर आप नए हैं तो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू आवर चैनल. थैंक यू.